80,000 में ऐसा पीसी जो 4K वीडियो एडिटिंग, स्ट्रीमिंग और अल्ट्रा गेमिंग तीनों काम एक साथ उड़ाए। प्रोसेसर Ryzen 7 5700X RS 19000 8 कोर 16 थ्रेड्स का परफॉर्मेंस मॉन्स्टर। मदरबोर्ड B550M RS 9000 ओवरक्लॉक रेडी रैम 30GB DDR4 3 डोस रिम्पल पिनेट्स RS 8000 हेवी मल्टीटास्किंग का मास्टर स्टोरेज। 1 TB NVMe SSD RS 5000 अल्ट्रा फास्ट लोडिंग ग्राफिक्स RTX 4060 न्यू RS 8000 DLSS 3.0 के साथ 4K गेमिंग तक पॉसिबल। कैबिनेट प्लस 650 PSU RS 10000 स्ट्रॉन्ग एंड स्टाइलिश सेटअप टोटल। RS 8000 में 4K रेडी सेटअप। चॉपी एडिटिंग नो मोर। लो FPS गेमिंग नेवर अगेन। टीक मास्टर के साथ पाओ बेस्ट पीसी बिल्ड हर बजट में। सब्सक्राइब कर लो। अगली बार RS 1 लाख बीस्ट के साथ मिलते हैं।